العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد، وصلى الله على النبي الكريم. قال صاحب الوقاية: ملبوسين على طهر تام من وقت الحدث، فلو توضأ وضوءا غير مرتب فغسل الرجلين ولبس الخفين ثم غسل باقي الأعضاء ثم أحدث وتوضأ، أو توضأ وضوءا مرتبا فغسل رجله اليمنى وأدخلها الخف ثم غسل رجله اليسرى وأدخلها الخف، ليس له طهارة تامة في السورة الأولى إذا لبس الخفين، وفي السورة الثانية إذا لبس اليمنى، لكنهما ملبوسان على طهارة كاملة وقت الحدث. فعلم أن قوله ملبوسين أحسن من عبارتهم، وهي إذا لبسهما على طهارة كاملة. عزیزان گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس سے پہلے والے سبق میں ہم نے خفین پر مساح کی جو شرائط بیان کی گئی اسے پڑھا. خفین کن کن شکلوں اور صورتوں میں ہو تو ان پر مسا کرنا درست ہوگا اور کن صورتوں میں درست نہیں ہوگا، یا کہو کہ خفین کی جو مختلف اقسام ہیں، جیسے کہ جوربین ہے، پھر ان میں منعل ہونا ہے، مجلد ہونا ہے وغیرہ، خفین کے ہم نے مسائل کو سمجھنے کی کوشش کی ہے. یہاں ایک مزید شرطوں کا بیان کرنا چاہتے ہیں جو مسأل الخفین کے لیے بے حد ضروری ہے، جس کو صاحب وقایہ نے بیان فرمایا: ملبوسین علی طہر تام من وقت الحدث. یہ ملبوسین جو ہے، خفین، جرموقین اور جوربین، ہر ایک کی صفت ہے. یعنی کہ خفین، جرموقین اور جوربین جو بھی اس نے پہنا ہو، وہ پہنے ہوئے ہو حدث کے وقت طہارت کاملہ پر، جبکہ دونوں ایسی طہارت میں پہنے گئے ہو جو بوقت حدث کامل ہے، اس وقت مسح علی الخفین جائز ہوگا. طہر تام کسے کہیں گے؟ طہر تام وہ ہے جو مائع مطلق سے، وضو یا غسل سے حاصل ہو. اس کے علاوہ جو طہارت حاصل ہوتی ہے وہ طہر تام، یعنی طہارت کاملہ نہیں، کامل طہارت نہیں، بلکہ ناقص اور عارضی طہارت ہے. جیسے تیمم سے حاصل ہونے والی طہارت، یا کھجور کی نبیذ سے وضو کر کے جو طہارت حاصل ہو، یہ طہارت عارضی ہے، ناقص ہے. طہر تام کہہ کے تیمم کی طہارت کو اور نبیذ تمر سے حاصل ہونے والی طہارت کو خارج کر دیا. مطلب یہ ہے کہ یہ احکام اس صورت میں ہیں جب خفین، جرموقین یا جوربین طہارت کی حالت میں پہنے گئے ہو. حدث کے وقت تو طہارت کاملہ چاہیے، پہنتے وقت تو طہارت کا کامل ہونا ضروری نہیں ہے، لیکن جو طہارت پر پہنے گئے ہو اسے تام ہونا ضروری ہے، اور وہ ہے وضو یا غسل سے، مائع مطلق سے وضو یا غسل کر کے جو طہارت حاصل ہوتی ہے اسے طہر تام اور طہارت کاملہ کہے گی.
अब देखिए, एक ताबीर ये है जो यहाँ साहिब वक़ाया ने जवाज़े मसाअल अल-खुफ़ैन के सिलसिले में बयान फरमाई है, मलबूसैन अला तुहरिन ताम मिन वक्तल हदस। और एक ताबीर इसी बात को वाज़े और बयान करने के लिए दीगर फुकहा इकराम ने इस्तेमाल की है, जैसे कि साहिब हिदाया वगैरह हजरत ने, उन्होंने इस्तेमाल की है ताबीर इदा लबीसहुमा अला तहारतिन कामिलतिन। तो गोया इस ताबीर में मलबूसैन इस्म है और उस ताबीर में इदा लबीसहुमा फ़ैल का इस्तेमाल किया गया है। इस फ़र्क को हम समझेंगे इंशाअल्लाह। उससे पहले इस बात को समझने के लिए हमें एक कायदा पहले समझना है। वो कायदा ये है कि मोज़ा खुफैन मानए हदस तो है लेकिन राफ़िए हदस नहीं है। आने वाले हदस को पैरों तक सरायत करने के लिए मानए और रोकने वाला है, लेकिन अगर पहले से खुफैन को पहनने से पहले अगर पैरों में हदस मौजूद हो, उस हदस को उठाने वाला और ख़त्म करने वाला नहीं है। इस बुनियादी कायदे को अब जब हम समझ जाए, जैसे मिसाल के तौर पर वज़ू करके मोज़ा पहना हो, अब हदस मसलन पेशाब पाखाना उसे पेश आए, तो मोज़ा उसको पाँव तक सरायत करने से रोकेगा। यह है मानिए हदस, जिसकी वजह से पाँव धोने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ मोज़े के ऊपर मसा कर लेना काफ़ी हो जाएगा, इससे वज़ू मुकम्मल हो जाएगा। लेकिन अगर मोज़ा पहनने से पहले पाँव पर हदस था लेकिन उज़्र की वजह से उसका ज़ुहूर नहीं था, मोज़ा पहनने के बाद उज़्र ख़त्म हुआ और हदस ज़ाहिर हो गया, तो चूँकि हदस पहले से पाँव पर सरायत कर चुका था तो मोज़ा इस हदस को ख़त्म नहीं करेगा, उठाएगा नहीं, क्योंकि खुफ़ैन और मोज़ा राफ़ लिल हदस नहीं है। अब मोज़े पर मसा करना जायज़ नहीं होगा। इस सूरत में इसको मिसाल से समझ लेते हैं। जैसे मुस्तहाज़ा औरत, जिसको खून इस्तहाज़ा और दम इस्तहाज़ा आता रहता है, वो माजूर है शरीयत की निगाह में, और माजूरीन का हुक्म आपको पता है, जैसे इसका खून निकलता रहे फिर भी उसका वज़ू जायज़ है। अब वज़ू कर रही थी कि खून आ गया, या वज़ू करने के बाद मोज़ा पहनने से पहले खून आ गया, इस खून के बावजूद वक्त के निकलने तक उस वज़ू से वो नमाज़ पढ़ सकती है। शरीयत ने उसको इस उज़्र दाइम की वजह से ये रुख्सत दी है, लेकिन वक्त निकलने के बाद मोज़े पर मसा करना चाहे तो नहीं कर सकती, क्योंकि मोज़ा पहनने से पहले खून आ गया था और उसका हदस पाँव पर सरायत कर चुका था। इस सरायत शुदा हदस को ये मोज़ा उठा नहीं सकता, ख़त्म नहीं कर सकता, इसलिए अब इस पर मसा करना दुरुस्त तो नहीं होगा। अब उसे दोबारा वज़ू करना होगा और पाँव धोना होगा। या इसे एक और मिसाल से समझते हैं। एक तयम्मुम करने वाला आदमी तयम्मुम करके मोज़ा पहन लिया, तयम्मुम बाकी ही था कि उसने पानी पर कुदरत पा लिया, जिसकी वजह से उसका तयम्मुम ख़त्म हो गया। अब अगर ये अगले वज़ू में मोज़े पर मसा करना चाहे तो नहीं कर सकता, क्योंकि जिस वक्त वो मोज़ा पहना था उससे पहले ही हदस पाँव में सरायत कर चुका था। सिर्फ़ तयम्मुम की वजह से हदस ज़ाहिर नहीं हो रहा था, जैसे ही पानी देखा हदस ज़ाहिर हो गया, यानी उसका वज़ू टूट गया। इस हदस को मोज़ा ख़त्म नहीं करेगा, क्योंकि मोज़ा राफ़ लिल हदस नहीं है। तो अब ये जो ताबीर इस्तेमाल की है मुसन्निफ़ ने कि दोनों ऐसी तहारत पर पहने हुए हो जो बवक्ते हदस कामिल हो, अला तोहरिन ताम मिन वक्तल हदसी। इसको शारह वक़ाया ने फलव तवज़ा उज़ू अन गैर मुरत्तबिन दो मिसालें पेश की इसकी।
यानी पहले पाँव धो लिया किसी ने और मोज़े पहन लिए, गैर मुरत्तब वज़ू किया, पहले पाँव धो लिया और मोज़े उसमें पहन लिए, फिर अपना वज़ू मुकम्मल कर लिया। इस सूरत में अगर हदस लाहिक हुआ बाद में तो पहनते वक्त तो मुकम्मल वज़ू यानी तहारत तामा नहीं है, क्योंकि पहनते वक्त तो सिर्फ उसने पाँव को धोया है, बाकी आज़ा का धोना बाकी है, बाद में उसने वज़ू मुकम्मल किया। तो पहनते वक्त तो तहारत कामिला नहीं है, लेकिन ये कहा जा सकता है कि वह आइंदा हदस के वक्त तहारत तामा का मालिक है। चुनांचे जब बाद में हदस पेश आया तो उस वक्त तो ये कहा जाएगा कि ये दोनों खुफैन तहारत कामिला पर पहने गए हैं, हदस के वक्त तो तहारत कामिला मौजूद है। इसकी दूसरी सूरत शरह वक़ाया ने बयान फरमाई है, के जब तरतीब वार वज़ू करे, उसे मुकम्मल करने से पहले दाएं पैर में दायां पैर धोया, मोज़ा पहन लिया, फिर बायां पांव धोया और उसमें मोज़ा पहन लिए, इस तरह से वज़ू भी मुकम्मल हुआ। लेकिन इस सूरत में पहनते वक्त उसे तहारत कामिला हासिल नहीं है, क्योंकि वज़ू मुकम्मल करने से पहले ही उसने दाएं पैर में मोज़ा पहन लिया, लेकिन हदस के वक्त तो उसे तहारत कामिला हासिल है, हदस तो बाद में पेश आएगा। चुनांचे इन दोनों सूरतों में हदस लाहिक यानी पेश आने वाले हदस के बाद मोज़ों पर मसा करना जायज़ होगा, क्योंकि अब ही इसी वक्त मोज़ों पर मसा करने की ज़रूरत भी पेश आ रही है और मुतहक्क हो रही है। इसलिए कि हदस लाहिक से पहले या अभी जो हदस पेश आया है उससे पहले तहारत कामिला में मोज़े उसने पहना है, अगरचे के पहनते वक्त तो तहारत उसे कामिल नहीं थी। हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह इस सिलसिले में इख्तलाफ़ करते हैं, वो कहते हैं कि पहनते वक्त तो तहारत कामिला ज़रूरी है, ना कि हदस के पेश आने के वक्त। पहनते वक्त तो तहारत कामिला का होना ज़रूरी है, ना कि हदस के पेश आने के वक्त। और वो उन अहादीस से इस्तदलाल करते हैं जिसमें खुफैन को तहारत कामिला पर पहनना बयान किया गया है। उनके नज़दीक वो अहादीस मुस्तदल है जिनमें तहारत पर मोज़ा पहना हुआ, जैसे हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकरा की हदीस है, वो अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसाफिर को रुख्सत दी है 3 दिन और 3 रातों की। अन्नहु रख्ख़स लिल्मुसाफिरी 3 अय्यामिन वलयालिहिन वलिल्मुक़ीमी यौम व लैलतुन इज़ा तत्ताहर व लबिसा खुफ़ैही अन यमसह अलैहिमा, के पाक हुआ हो पहले फिर मोज़ा पहनाओ, जिससे मालूम हुआ कि तहारत कामिला के बाद मोज़ा पहना हो तब मसा कर सकता है। ये तो हुई बात हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की। लेकिन हमारे पास इस सिलसिले में जो हदीस है वो हज़रत मुग़ीरा इब्ने शोबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है। वो रिवायत ये है कि हज़रत मुग़ीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोज़े उतारने का इरादा किया। कहते हैं कि अन मुग़ीरा इब्न शुबा قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فأهويت لأنزع خفيه, मैंने आपके मोज़े उतारने का इरादा किया। فقال دعهما, तो आपने फरमाया कि रहने दो, فإني أدخلتهما طاهرتين, क्योंकि मैंने अपने पाँव मोज़े में दाखिल किए थे जबकि वो दोनों पाक थे।
दोनों पाँव के पाक होने की हालत में मैंने मोज़ों में पैर दाखिल किए थे। फमसह अलैहिमा, चुनांचे आपने उन पर मसा कर लिया। इससे सराहत हो गई इस बात की कि मोज़े पहनते वक्त तो पाँव की तहारत मोतबर है जब उन्हें मोज़े में दाखिल किया जाए, वरना तो आप यूँ फरमाते कि मैंने मोज़ों में अपने पाँव दाखिल किए हैं और मैं ताहिर था, या इस तरह कोई और आप बयान फरमाते। लेकिन आपने ये बात बयान फरमाई कि मैंने जो है मोज़ों में पैरों को दाखिल किया दोनों पैरों के ताहिर होने की हालत में। इससे पता चला कि सिर्फ पहनते वक्त तो पाँव की तहारत मोतबर है। और बवक्ते हदस, तहारत कामिला से मुराद हदस लाहिक होने से मुत्तसिल पहले, यानी जिस तहारत को हदस ने तोड़ दिया वही तहारत तहारत कामिला से यहाँ पर मुराद है। ये दो मिसालें मुसन्निफ रहमतुल्लाह अलैह ने उसी की दी है। इस बात को हम एक दलील अकली से भी इस तरह समझा सकते हैं, वो ये है कि मोज़े का काम यह है कि हदस के वक्त हदस को पाँव पर सरायत करने से रोके। चूँकि हदस के वक्त मोज़े को रोकने की मोज़े को रोकने की ज़रूरत है, इसलिए हदस के वक्त ही तहारत का कामिल होना ज़रूरी है। उससे पहले, हदस के पेश आने से पहले तहारत कामिला का होना कोई बात नहीं है, क्योंकि हदस के पेश आने के वक्त तो ही मोज़े का जो काम है हदस को पैरों में सरायत करने से रोकना, उसका तहक्कुक होता है, ना कि उससे पहले। फ़लो तवज़ा वज़ूअन गैर मुरत्तबिन, गैर व मुरत्तब वज़ू किया, फ़गसल रिजलैन, दोनों पैर धो लिए, व लबीसल खुफैन, मोज़े पहन लिए, सुम गसल बाकी आज़ाई, फिर बाकी आज़ा को धो लिया, सुम अहदसा, फिर उसे हदस पेश आया, व तवज़ा उसने वज़ू कर लिया। ये पहली सूरत है। औ तवज़ा वज़ूअन मुरत्तबन, या मुरत्तब वज़ू किया, फ़गसल रिजलुल यमना, और दाएँ पैर को धोया, वाद खलाल खुफ़ा, और उसे मोज़े में दाखिल कर लिया, सुम्मा गसल रिजलुल युसरा, फिर बायां पैर धोया, वाद खलाल खुफ़ा, और उसे मोज़े में दाखिल कर लिया। तो देखिए, लैसत लहू तहारतुन तामतुन फिस सूरतुल उला, पहली सूरत में उसे तहारत कामिला पहनते वक्त तो हासिल नहीं है, इज़ा लबीसल खुफ़ैन, वो फिस सूरत सानिया, और दूसरी सूरत में इज़ा लबीसल युमना, जब उसने दायां पैर धोया उस वक्त तो तहारत कामिल नहीं है। क्यों? लाकिन न हुमा, क्योंकि अभी बायां पैर का धोना बाकी था। लाकिन न हुमा मलबूसाने आला तहारतिन कामिलतिन वक्तल हदसी, लेकिन हदस के पेश आने के वक्त, यानी जब इसके बाद हदस पेश आएगा, तब ये कहा जा सकता है कि दोनों मोज़े तहारत कामिला पर पहने हुए हैं। फ़ौलीमा, तो ये बात मालूम हो गई, अन्ना कौलहु मलबूसैन अहसनु मिन इबारतिहिम, कि मुसन्निफ़े वकाया का ये कौल मलबूसैन वाली जो ताबीर है, ये कौल ज़्यादा उम्दा है, ज़्यादा बेहतर है फ़ुकहा की उस इबारत से, और वो है इज़ा लबीसा हुमा अला तहारतिन कामिलतिन। इस इबारत से उम्दा और ज़्यादा बेहतर इबारत साहिब वकाया की है, मलबूसैन अला तोहरिन तामिन। पता चला कि ये भी इबारत जो है हसन है, बेहतर है, लेकिन ज़्यादा हुस्न उस इबारत में है। इससे मालूम हुआ कि मुसन्निफ की इन इबारत में, इस इबारत में ज़्यादा हुस्न है। उसकी वजह यह है, दोनों इबारतों का मतलब एक है कि इन दोनों को बवक्ते हदस तहारत कामिला पर पहनाओ। अब देखिए, फ़र्क यह है कि साहिब वकाया की जो इबारत है उसमें इस्म है, और दीगर फुकहा की जो इबारत है आह लबीसहुमा उसमें फ़ैल है। और यह आपको पता है कि फ़ैल वो हदूस पर दलालत करता है, जबकि इस्म दवाम और इस्तिमरार पर दलालत करता है।
तो हुमा मलबूसान अला तहारतिन, जिसका मतलब ये कि वो दोनों बवक्त हदस तहारत कामिला पर पहने हुए हो। इसमें इस्मों का सेगा है जो दवाम और इस्तेमरार पर दलालत करता है, और लबीसा हुमा ये फ़ेल का सेगा है जो हदूस पर दलालत करते हैं। तो ये ताबीर जो मुसन्निफ़ वक़ाया ने इस्तेमाल फरमाई है वो ज़्यादा उम्दा और बेहतर है। मकसूद हालांकि दोनों का एक ही है। लिअन्न अल-मुराद अत-तहारतुल कामिरतु वक्त अल-हदसी, दलील दे रहे हैं मुसन्निफ के मुराद हदस के वक्त तहारत कामिला का होना है। वहाज़ल वक्त हुआ ज़मान व बका इल्लुब्स, और ये हदस का जो वक्त है ये बकाए लुब्सों का ज़माना है, यानी मोज़े पहले से पहने हुए लुब्सों पहले से मौजूद है, और हदस जब पेश आ रहा है, हदस जब पेश आ रहा है तो ये बकाए लुब्स लुब्स बाकी है। ला ज़मान हदूस ही, ना के लुब्सों के हदूस का ज़माना, यानी पहनना अभी नहीं पाया गया, पहनना तो पहले से ही पाया जा चुका है। फैसे हुआ यूँ काला, तो ये कहना इस वक्त सही होगा हुमा मलबूसान आला तहारतिन कामिलतिन वक्त हदसी, कि जब बाद में हदस पेश आया तो ये दोनों खुफैन पहने हुए हैं तहारत कामिला पर। लेकिन ये कहना सही नहीं होगा अयुकाल वाला ऐसे हुआ युकाल लबीसा हुमा अला तहारतिन कामिलतिन वक्त हदस, के हदस के वक्त तो उसने इन दोनों को पहना हो तहारत कामिला पर, क्योंकि फ़ेल हदूस पर दलालत करता है जबकि लुब्सो पहले हो चुका है। हदूस यानी अभी नया लुब्सो नहीं पाया जा रहा है, लुब्सो का ज़माना पहले हो चुका है, और हदस के पेश आने के वक्त तो ये बकाए लुब्सो का ज़माना है, हदूस लुब्सो का ज़माना नहीं है। इसलिए ये ताबीर यहाँ दुरुस्त नहीं होंगी। लिअन्न अल-फ़िल दालुन अलल हुदूसी, इसलिए कि फ़ेल लबीसा वो हदूस लुब्स पर दलालत कर रहा है। वल इस्म दालुन अलल दवामी वल इस्तिमरारी, और इस्म तो दवाम और इस्तिमरार पर दलालत करता है, और दवाम और इस्तिमरार जो है मलबूसान की मलबूसान आला तोहरिन तामिन की ताबीर में है, ना कि लबीसा हुमा की ताबीर में। अल्लाह ताला इस फ़र्क को हमें समझने की तौफीक अता फरमाए, सलाहियत अता फरमाए, और जो मसाइल बयान किए गए अल्लाह उस पर अमल की तौफीक दे। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम। ला तंसौ अल इअजाब बिल वीडियो वल इश्तिराक फिल कना तशजीअन लना लिनस्तमिर्रा बिनशरिल मजीद इन शा अल्लाह।